आप सभी को मेरा नमस्कार। पिछली क्लास में हमने पढ़ा था फोनिक साउंड्स के बारे में, जिसमें हमने देखा था ए को हम कैसे प्रोनाउंस करते हैं, ए, बी, ब। आज हम लोग देखेंगे ए से बनने वाले कुछ शब्द, जिसमें हम ए को ए पढ़ रहे होंगे। फोनिक साउंड्स में फोन का मतलब होता है ध्वनि। अगर हम इन ध्वनि को पढ़ लें, इन ध्वनि को समझ लें, तो हमारे लिए अंग्रेजी पढ़ना काफी आसान हो जाएगा। हम चाहे तो बच्चों को भी इसी तरह से पढ़ा सकते हैं। इसमें मैंने ए ही क्यों चुना? क्योंकि ए जो होता है वो वोवेल का फर्स्ट वोवेल होता है। उसके बाद हम लोग चुनेंगे ई, फिर आई, उसके बाद ओ और फिर यू। आप देखेंगे कि जितने भी शब्द बन रहे हैं उसके बीच बीच में ये सारे कॉन्सोनेंट्स आते हैं, लेकिन ये सारे वोवेल का आना जरूरी है, तभी हम आगे पढ़ सकेंगे, बढ़ सकेंगे। आज हम लोग ए से बनने वाले बहुत सारे शब्दों को देखते हैं। यहां देखिए, ए, एप्पल। इसे हम एप्पल नहीं बोलते, क्या बोलते हैं? एप्पल। एंट, एरोप्लेन। हमने ए को क्या बोला? ए। वैसे ही अब मैंने यहाँ पे कुछ वर्ड्स को लिख रही हूं, जिसमें अभी तक एक लेटर मिसिंग है, और वो लेटर है ए। अब हम सब में ए लगा के देखते हैं कि ये कैसे प्रोनाउंस होते हैं। ओके, म, न, मैन। इसको हम क्या पढ़ते हैं? मैन। ह, ए, ट, हैट। क, ए, प, कैप। र, ए, रैम। ए, ट, फैट। क, ए, ट, कैट। प, ए, न, पैन। क, ए, न, कैन। ए, न, फैन। हमने ए को लेके इसलिए चला था कि ए इन सब के बीच में आ रहा है, बिकॉज ए इज अ वोवेल, और वोवेल जो होता है वो कॉन्सोनेंट्स के बीच बीच में आकर नए वर्ड्स बनाता है। विदाउट वोवेल हम लोग वर्ड्स नहीं बना सकते हैं, चाहे वो हिंदी में हो या फिर इंग्लिश में, या दुनिया की कोई भी भाषा ले ले, उसमें जो वोवेल होते हैं वही वर्ड्स का फॉर्मेशन करते हैं। तो इस तरह से आज हमने देखा ए के बारे में। तो बच्चों को जब भी पढ़ाएं तो एक बार वो बोलेगा ए, लेकिन उसको दूसरी बार में बोलना है ए। फिर वो पढ़ेगा एप्पल। ए, एप्पल, ए, एप्पल। इस तरह से पढ़ के जब वो आगे पढ़ेगा, तब वो हमेशा उसके माइंड में रहेगा कि ए का जो आवाज है, ध्वनि है, वो ए की तरह होता है। सो थैंक यू एवरीवन। इसके बाद हम लोग मिलते हैं ई, वोवेल ई की तरफ।